everyone. Now in this session we are going to discuss about the biological classification. But in biological classification, today we'll be dealing with the kingdom Protista. Now Protista is a very important part from this chapter for the NEET preparation and at the same time for the board preparation. It has been divided into chrysophytes, dinoflagellates, euglenoids, slime molds and protozoans. Now we have to discuss first the common characteristic of Protista, and then one by one we have to discuss dinoflagellates, chrysophytes and euglenoids, slime molds and protozoan. Okay, so now we'll first discuss the characteristic of Protista. As we already have seen the five kingdom classification system, and in that we already have discussed the Protista. In Protista, all eukaryotic organisms being placed, Protista is the third kingdom. After Linnaeus two kingdom system, there was one scientist, Ernst Haeckel, in 1866 proposed the third kingdom, and which was Protista. And now today we have to deal with the Protista. First we'll discuss the common characteristic of Protista. Okay, now here we'll discuss the common characteristic of Protista. Okay, so as we all know, it's a third kingdom and proposed by Ernst Haeckel in 1866. So aapke notebook mein sabse pehla point yahi hona chahiye. There are almost 9 to 10 characters that you should aware about it, because these are the characteristic which will help us to understand the chrysophytes, dinoflagellates and rest of the group. Okay, so now it is regarded as an ancestor. Now see, you should be aware of it. It is regarded as an ancestor. Ancestor hai, but kiska? Multicellular eukaryotic organism, because all unicellular सिंगल सेल यूकैरियोट्स प्लेस्ड अंडर प्रोटेस्टा. सो इसमें हर एक ग्रुप के, लाइक इट्स अ सेकंड किंगडम, थर्ड फोर्थ फिफ्थ ग्रुप के यूनिसेल्यूलर और सिंगल सेल मेंबर्स इसमें रखे जाते हैं, प्लेस किए जाते हैं. सो यस, हम इसको बोल सकते हैं इट इज अ काइंड ऑफ एंसेस्टर्स ऑफ मल्टीसेल्यूलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म एंड इट हैज अ यूकैरियोटिक सेल, राइट? ओके, सो नाउ फाइलोजेनेटिकली अगर ऐसे देखा जाए तो इट्स अ कनेक्टिंग लिंक बिटवीन. कनेक्टिंग लिंक कौन से है? इधर मोनेरा है, इसके साइड में फर्स्ट किंगडम मोनेरा है, फिर प्रोटेस्टा इट्स अ सेकंड किंगडम. फंगाई, प्लांटे, एनिमलिया थर्ड फोर्थ फिफ्थ रिस्पेक्टिवली. सो ये है फाइलोजेनेटिकली द किंगडम प्रोटेस्टा एक्ट्स एज अ कनेक्टिंग लिंक. देखा जाए तो दिस इज अ ब्रिज, हम इसको ब्रिज बोल सकते हैं, और इट इज अ लिंक बिटवीन यू कैन से किंगडम मोनेरा ऑन वन हैंड एंड अ कॉम्प्लेक्स मल्टी सेल्यूलर किंगडम जैसे फंगाई, प्लांटे, एनिमलिया ऑन द अदर हैंड. ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंस है, इसको इंपॉर्टेंट करके रखिए आपके नोटबुक में, बिकॉज आपको क्वेश्चन हो सकता है विच ऑफ द फॉलोइंग वुड बी अ कनेक्टिंग लिंक, राइट? तो आपको बहुत अच्छे से डील करना है इसके साथ. प्रोटेस्टा बहुत इंपॉर्टेंट है एंड प्रोटेस्टा पे बहुत बार इजी क्वेश्चन होते हैं लेकिन कंफ्यूज होते हैं स्टूडेंट्स. ओके, सो नाउ सी, ऑल सिंगल सेल यूकैरियोट्स प्लेस्ड अंडर प्रोटेस्टा. ये मैं आपको बहुत बार बता चुकी हूँ, इसको कभी मत भूलो, बिकॉज दिस इज द बेसिक और फंडामेंटल कैरेक्टरिस्टिक ऑफ प्रोटेस्टा. ओके, नाउ मेंबर्स ऑफ प्रोटेस्टा आर प्राइमरीली एक्वाटिक. एक्वाटिक होते हैं या फिर उनको थोड़ा सा मॉइस्ट प्लेस चाहिए या डैम्पी प्लेस चाहिए फॉर द सर्वाइवल. सो यहाँ प्राइमरीली एक्वाटिक होते हैं एंड फिर उसके बाद दे रिक्वायर अ मॉइस्ट कंडीशन और यू कैन से अ डैम्पी प्लेसेस, मतलब जहां थोड़ा सा वेटनेस रहता है या जहां थोड़ा सा ह्यूमिडिटी या मॉइस्चर होना चाहिए वहां ये अच्छे से ग्रो होते हैं. डाइवर्स मोड ऑफ न्यूट्रिशन, इसमें बहुत ज्यादा डाइवर्स मोड ऑफ न्यूट्रिशन है, बिकॉज इसमें इसमें देखो हमको फंगाई का यूनिसेल्यूलर प्लेस करना है. Fungi has a mode of nutrition in the form of heterotrophs, right? हमने डिस्कस किया है. Heterotrophs में saprophytes and parasites would go for the fungi. And plantae के लिए always remember they are autotrophic in nature because they have a photosynthetic ability because of the chlorophyll pigment. And animalia, they are heterotrophic in nature, holozoic mode of nutrition. So हर एक किंगडम का बचे हुए रेस्ट ऑफ द थ्री किंगडम्स के यूनिसेल्यूलर मेंबर हमको यहाँ रखने हैं. सो इसका वो जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन होगा दैट वुड बिकम अ डाइवर्स
ये डाइवर्स हो जाएगा बिकॉज हर एक का मेंबर हम यहाँ प्लेस करने वाले हैं. सो फोटोसिंथेटिक होगा सम ऑफ द टाइम, इट्स अ नॉन फोटोसिंथेटिक. नॉन फोटोसिंथेटिक में फंगाई आएगा, फोटोसिंथेटिक में प्लांट आएगा, सैप्रोफाइट्स पैरासाइट्स में फंगाई आएगा, राइट. सो नाउ हियर वी हैव टू अंडरस्टैंड व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द फोटोसिंथेटिक. फोटोसिंथेटिक में आपको यहाँ याद रखना है फाइटोप्लैंकटन. Phytoplankton is the term which we'll be using in terms of photosynthetic protista, because phytoplankton मतलब they have ability of photosynthesis. And not photosynthetic में हम use करेंगे the term which is zooplankton. याद रखिए ये planktons होते हैं इसमें. जैसे हम chrysophytes पढ़ेंगे आपको पता चलेगा. So planktons होते हैं. Photosynthetic मतलब plant से related होगा और non photosynthetic मतलब animalia से related होगा. सम हैव अ फ्लैजेला और सीलिया. फ्लैजेला एंड सीलिया भी हम पढ़ेंगे इसका डिफरेंस. फ्लैजेला एंड सीलिया, फ्लैजेला जनरली वन और टू होते हैं, सीलिया ऑल ओवर द बॉडी होते हैं. दे हैव देयर डिफरेंट मोड्स ऑफ बीटिंग पैटर्न. बीटिंग पैटर्न मतलब मूवमेंट के लिए अलग अलग बीटिंग पैटर्न से वो उस ऑर्गेनिज्म को मूवमेंट कराने के लिए हेल्प करते हैं. बींग यूकैरियोटिक प्रोटेस्टेंट्स, यूकैरियोटिक का कैरेक्टरिस्टिक हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है. इट शुड हैविंग अ इसमें ट्रू न्यूक्लियस और वेल डिफाइंड न्यूक्लियस होना चाहिए. एट द सेम टाइम इसके पास मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल होने चाहिए सेल के अंदर के. सो हमने जो बेसिक चीजें पढ़ी है यहाँ कितना इंपॉर्टेंट उसको समझ में आ रहा है आपको, बिकॉज हमने ऑलरेडी डिफरेंसिएशन बिटवीन प्रोकैरियोट एंड यूकैरियोट पढ़ लिया है. So being a eukaryotic protistan, cell body contains a well-defined nucleus, and that is the but obvious characteristic of eukaryotic cell. And other membrane-bound organelle, ये आपको याद रखना है. फिर उसके बाद reproduces sexually. ये भी हमने मैंने आपको basic course में करवाया था. Sexually organism produce होते हैं. वो sexual means कौन से होते हैं, asexual means कौन से होते हैं, ये मैंने detail में आपको पढ़ाया हुआ है. So see the importance of basic course. हमें यहाँ पूरा basic से पढ़ने की जरूरत नहीं है, हम वहाँ directly concept के साथ deal कर सकते हैं. So produces reproduces sexually by means of syngamy, isogamy, oogamy and anisogamy. ये भी हमने पढ़ा हुआ है. सिंगैमी मतलब इट्स अ यूनियन ऑफ मेल एंड फीमेल गैमेट. इट्स अ यूनियन ऑफ मेल एंड फीमेल गैमेट विच इज कॉल्ड एज सिंगैमी. बट सिंगैमी कैन बी डन विद द हेल्प ऑफ आइसोगैमी, ओगैमी एंड अनआइसोगैमी. डिटेल में पढ़ा हुआ है. आइसोगैमी का एग्जाम्पल है मोनोसिस्टिस. रिमेम्बर दिस, ये एनसीईआरटी में मेंशन नहीं है, ये आपको नोटबुक में अलग कलर पेन पेंसिल से लिख के रखे है. ओगैमी में प्लाज्मोडियम होगा, अनआइसोगैमी में सिराशियम होगा, राइट. दे ऑल्सो रिप्रोड्यूसेस बाय मीन्स ऑफ असेक्सुअल मीन्स. असेक्सुअल मीन्स में बाइनरी फिशन हमने पढ़ा है, अमीबा, यूग्लिना, दे आर द एग्जाम्पल ऑफ दिस. मल्टीपल फिशन में प्लाज्मोडियम होगा, अमीबा भी यहाँ कंसिडर किया जाता है मोस्ट ऑफ द टाइम. स्पोर फॉर्मेशन में स्लाइम मोल्ड आएंगे. स्लाइम मोल्ड में हम थोड़ा सा पढ़ेंगे, वो हम स्लाइम मोल्ड अलग से पढ़ेंगे. सो यहाँ आपको याद रखना है, इन अ वे वी हैव टू थिंक इन टर्म्स ऑफ फंगाई, प्लांट एंड एनिमलिया फॉर दिस किंगडम, ठीक है. बिकॉज सबके यूनिसेल्यूलर मेंबर्स को यहाँ रखा गया है, इसलिए ये ग्रुप बहुत डाइवर्स हो जाता है. एंड इट डज नॉट हैव एनी काइंड ऑफ बाउंड्री, ऐसा कुछ बाउंड्री नहीं है इसके पास इस किंगडम में. आप इसमें तीन बाकी किंगडम्स के मेंबर रखते हो तो ये एक बहुत बड़ा डाइवर्स ग्रुप बन जाता है, इसलिए इस पे क्वेश्चंस भी वैसे ही पूछे जाते हैं. सो नाउ वील डिस्कस क्राइजोफाइट्स, डिनोफ्लैजेलेट्स, यूग्लिनॉइड्स, स्लाइम मोल्ड्स एंड प्रोटोजोअन्स रिस्पेक्टिवली, ठीक है. सो ये सारे कैरेक्टर्स आपके नोटबुक में अच्छे से लिख के रखिए. एंड नाउ वी हैव टू डिस्कस दी देयर डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स. ओके, नाउ प्रोटिस्टा हैज बीन क्लासिफाइड इनटू, यू कैन सी हियर, क्राइजोफाइट्स, डिनोफ्लैजेलेट्स, यूग्लिनॉइड्स, स्लाइम मोल्ड्स एंड प्रोटोजोअन्स. We have to discuss these chrysophytes, dinoflagellates and all in detail one by one. But यहाँ बस एक basic information उसका पढ़ लीजिए, वो होता क्या है समझ लीजिए basic information. Now see chrysophytes means the examples are like golden algae and decimates and phytoplanktons. Planktons जो होते हैं वो यहाँ पाए जाते हैं. So planktons. Planktons generally observe in case of chrysophytes and they float passive in water surface पे, because वो बहुत light होते हैं, बहुत small होते हैं, so that they can float on the water surface. And at the same time इनके पास एक बहुत special characteristic है, हम पढ़ेंगे. And that is why because of this characteristic they are also called as diatomaceous earth
और दे आर ऑल्सो कॉल्ड एज चीफ प्रोड्यूसर्स ऑफ द ओशन. सो ये जो टर्म्स आपकी बुक में दी हुई है इन पे बहुत बार क्वेश्चन आ चुके हैं. क्राइजोफाइट्स के हर एक पॉइंट को आपको याद करके रखना है, अच्छे से एनसीईआरटी में दिया हुआ है. फिर उसके बाद है डिनोफ्लैजेलेट्स. डिनोफ्लैजेलेट्स इज इक्वल टू रेड टाइड्स, ऑलवेज रिमेम्बर, बिकॉज इसमें वो जो मेंबर्स है रेड अल्गे के, हम पढ़ेंगे अभी डिटेल में तब आपको बताऊंगी, वो रेड टाइड्स फॉर्म करते हैं सरफेस पे, वाटर के, सी में. दे ऑल्सो हैव अ एबिलिटी टू रिलीज द टॉक्सिन्स. तो ये रेड टाइड्स जब भी आएगा तो याद रखिए ये टॉक्सिन्स रिलीज करता है वाटर बॉडीज में, सो दैट टॉक्सिन्स वो दूसरे एक्वाटिक लाइफ के लिए हार्मफुल होता है. उसके बाद युग्लिनॉइड आया, तो युग्लिना एग्जाम्पल याद रखना है, इसके पास दो मोड है न्यूट्रिशन के. जब इसको सनलाइट मिलता है तो ये ऑटोट्रॉफिक टाइप का बिहेवियर करता है. सो इसका भी कैरेक्टरिस्टिक है, इट हैज टू मोड ऑफ न्यूट्रिशन, एक तो है ऑटोट्रॉप्स एंड दूसरा है हेटेरोट्रॉप्स. जब उसको सनलाइट मिलता है तो वो ऑटोट्रॉप लाइक फूड बना लेता है, बट जब उसको सनलाइट नहीं मिलता है, when it is a deprived of sunlight, then वो heterotrophic behave करता है. और वन मोर इम्पॉर्टेंट पॉइंट इन युग्लिनॉइड्स, इसके पास सेल वॉल नहीं है, जो कि सेल वॉल सेलुलोज का बना हुआ होना चाहिए, बट इसके पास सरप्राइजिंगली सेल वॉल है लेकिन वो प्रोटीन के स्ट्रक्चर में प्रेजेंट है. सो आपको याद रखना है इसका सेल वॉल जो है वो प्रोटीन से बना हुआ है एंड इट इज कॉल्ड एज पेलिकल. सो सेल वॉल इज कॉल्ड एज पेलिकल एंड विच द मेन कंपोनेंट ऑफ दिस सेल वॉल इज प्रोटीन. जनरली सेलुलोज होना चाहिए लेकिन ये प्रोटीन है बिकॉज वो उसके बॉडी को फ्लेक्सिबिलिटी देता है. नेक्स्ट इज स्लाइम मोल्ड्स. स्लाइम मोल्ड्स दे आर द सैप्रोफाइटिक प्रोटेस्टा. सैप्रोफाइट्स का हम ऑलरेडी मीनिंग पढ़ चुके हैं. सैप्रोफाइट्स मतलब दे फीड ऑन डेड ऑर्गेनिक मैटर या फिर दे फीड ऑन डेड यू कैन से मैटर. सो ये सैप्रोफाइटिक प्रोटिस्ट जो है इसको याद रखिए अच्छे से. इसका एग्जाम्पल है प्लाज्मोडियम. फिर उसके बाद यहाँ हम थोड़ा सा फंगाई के बारे में डिस्कस करेंगे बिकॉज एज वी ऑल नो फंगाई सैप्रोफाइट्स ही होते हैं. प्रोटोजोआ में हमको ये फोर कैटेगरीज पढ़नी है. फोर कैटेगरीज बहुत इंपॉर्टेंट है. जैसे पहला है अमीबॉइड प्रोटोजोआन, इसके दो एग्जाम्पल है अमीबा एंड एंटामीबा. ठीक है, फ्लैजिलेटेड में ट्रिपैनोसोमा पढ़ना है. ट्रिपैनोसोमा जो स्लीपिंग सिकनेस कॉज करता है. ट्रिपैनोसोमा इट हैज एबिलिटी टू कॉज स्लीपिंग सिकनेस. सिलिएटेड प्रोटोजोआन में पैरमीशियम पढ़ेंगे. स्पोरोजोन में प्लाज्मोडियम पढ़ेंगे विच इज अ मलेरियल पैरासाइट. सो इन अ वे देखा जाए तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. एंड ये जो प्रोटोजोन है ये आपको 12th स्टैंडर्ड में ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज में डिटेल में पढ़ना है. लाइक एंटामीबा कौन सा डिसीज कॉज करता है, ये कौन सा डिसीज कॉज करता है, मलेरियल पैरासाइट, ये हमको डिटेल में उनके लाइफ साइकिल के साथ वो डिसीज के सिम्टम्स एंड उसका हम कैसे प्रिवेंशन करके क्या मतलब क्या कर सकते हैं उस डिसीज में, ये सब कुछ हमें नेक्स्ट ईयर पढ़ना है. बट हियर वी हैव टू अंडरस्टैंड प्रोटोजोन जो है इसके एग्जाम्पल्स क्या क्या है. अब तक आपको पता था अमीबा प्रोटोजोन में आता है. मुझे ऐसे लगता है बहुत सारे बच्चों को नहीं पता था लेकिन अभी वो देख लीजिए. अमीबा जो है प्रोटोजोन में कंसिडर किया जाता है. इट हैज अ यूकैरियोटिक सेल. एंटामीबा उसका भाई है ऐसा अज्यूम कर लीजिए. अमीबा एंटामीबा दे आर द एग्जाम्पल ऑफ अमीबॉइड. बहुत ईजी है याद रखना. फ्लैजिलेटेड मतलब दे शुड हैव अ फ्लैजिला फॉर द मूवमेंट. यहाँ हम सीलिएटेड पैरामीशियम को सीलिया होता है. बुक में डायग्राम दिया हुआ है एनसीईआरटी के नए बुक में 11th स्टैंडर्ड में. पैरामीशियम अब तक आपने पढ़ाई होगा. सो पैरामीशियम में सीलियाज होते हैं, दैट इज वाई सीलिएटेड प्रोटोजोन. और ये स्पोरोजोन्स होते हैं बिकॉज इट्स अ मलेरियल पैरासाइट जो कि उसकी इन्फेक्टिव स्टेज है जो हमें डिसीज कॉज करता है वो उसका स्पोरोजॉइड होता है. इट्स अ मलेरियल पैरासाइट. ये मलेरिया होता है, मलेरिया कॉज करता है प्लाज्मोडियम. एंड प्लाज्मोडियम उसका जीनस है और उसके साथ साथ इसको हम स्पोरोजोन बोलते हैं बिकॉज मलेरिया का जो इन्फेक्टिव स्टेज है वो स्पोरोजाइट के फॉर्म में होता है, इसलिए उसको स्पोरोजोन बोला बिकॉज इट्स अ काइंड ऑफ अ स्पोर. सो ऑन द बेसिस ऑफ देयर मॉर्फोलॉजी ये सारे नाम आपको याद रखने हैं. ये ट्रिक है उनकी मॉर्फोलॉजी के साथ आपको ये याद रखोगे आराम से याद रह जाएगा बिकॉज दिस इज द ये जो मैंने यहाँ लिखा हुआ है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है प्रोटेस्टा ओवरऑल. सो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन आपके पास होने चाहिए. नाउ इन नेक्स्ट सेशन विल बी डीलिंग विथ क्राइजोफाइटा डिनोफ्लैजेलेट्स.
स्लाइम मोल्ड ज़िप्लिनाइड स्पोरोजोन अलग अलग डिटेल में हम उसके साथ पढ़ेंगे, बट ये सेशन में आपको आई होप आपको समझ में आया होगा पूरा. सी यू इन नेक्स्ट सेशन. थैंक यू.